नमस्कार दोस्तों, अगर आपको लगातार काशी रहने की शिकायत रहती है और काशी होने की वजह से फेफड़ों में भी दर्द रहना शुरू हो गया है, तो आपको एक चम्मच ताज़ा शहद के अंदर 1/4 चम्मच जीरा व 1/4 चम्मच तुलसी के बीजों को सुखाकर बनाया हुआ पाउडर लेकर इन तीनों चीज़ों का दिन में 3 बार सेवन करना है। ऐसा लगातार 3 दिन तक करने से आपको पुरानी से पुरानी होने वाली काशी भी 3 दिन में जड़ से ख़त्म हो जाती है और आपके फेफड़ों में होने वाला दर्द भी ख़त्म हो जाता है।